हेलो एवरीवन, ये पारिजात का पौधा आप सब लोग पहचान रहे होंगे। ये माता लक्ष्मी के साथ में समुद्र मंथन से प्राप्त हुआ था। इसमें बहुत ही सुंदर से फूल आते हैं रात में, जो कि सुबह होते होते झड़ जाते हैं। इसको हरसिंगार, नाइट जैस्मिन, कोरल जैस्मिन तमाम नामों से जाना जाता है। और इसके पत्ते, फूल, इवन तने की छाल बहुत ही औषधीय गुण वाली होती है, जिसका काढ़ा बना के पीने पे सियाटिका हो या फिर आर्थराइटिस हो या फिर शरीर में कहीं पे स्वेलिंग है, किसी भी तरह का बुखार है, उन सब में ये बहुत ज़्यादा लाभकारी होता है।